हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज है हमारे पास NS 200 और इसमें लगा हुआ है R9 एग्जॉस्ट। काफ़ी प्यारा साउंड करता है, बेस भी काफ़ी अच्छा आ जाता है इसमें। और बैकग्राउंड में शायद थोड़ा बहुत नॉइस आ रही होगी, तो उसको थोड़ा सा आप जो है इग्नोर करना। ऑल्दो बाइक की कंडीशन बहुत ज़्यादा क्लीन है, भाई ने बहुत ज़्यादा मेंटेन करके रखी है और चलने में भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। आई थिंक BS4 है, BS3 नहीं है। BS4 में भी काफ़ी ज़्यादा पावर आती है और पीछे जो है अपोलो अल्फा का टायर लगा है, तो ग्रिप भी काफ़ी अच्छी है। मतलब भाई ने बहुत ज़्यादा इसको मेंटेन करके रखा है। और राइड विद गेमर भाई का चैनल है, ऑल्दो मुझसे ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। तो चलिए मैं आपको जो है आज इसका प्योर साउंड सुनाने वाला हूँ R9 का। एक बार मैं आपको जो है इसका एग्जॉस्ट साउंड सुना देता हूँ। चलाने के बाद थोड़ा सा इसमें जो है बेसी साउंड आएगा, तो चलिए एक बार इसको राइड करके देख लेते हैं। प्यारा साउंड आ रहा है और बाइक इतनी मेंटेन्ड है कि 80-90 पे कब जा रही है पता ही नहीं चल पा रहा है। मतलब जैसे मेरी एक्सट्रीम 50-60 पे रहती है, वैसी ये 80-90 पे रह रही है। मतलब इतना ज़्यादा स्मूथ चल रही है, बहुत ज़्यादा मेंटेन्ड बाइक है। तो जैसा आपने देखा कितना ज़्यादा बढ़िया साउंड आ रहा है। बाइक इतनी ज़्यादा स्मूथ है ना चलाने में कि मुझे अपनी BS6 भी इतनी ज़्यादा स्मूथ ही नहीं लग रही जितनी मुझे ये NS 200 लग रही है। और 80-90 तो ऐसे क्रॉस कर रही है जैसे कि मेरी बाइक 50-60 क्रॉस करती है।
तो कुछ ऐसा था इसका साउंड, और काफ़ी ज़्यादा बेसी सा साउंड है इसका, और मुझे काफ़ी पर्सनली काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा ये एग्जॉस्ट। खास करके आपने आइडल और राइड करने के बाद तो इसका साउंड देख ही लिया कि कैसा आ रहा है। और इतना ज़्यादा ट्रबली तो बिल्कुल मुझे ऐसा खास लगा नहीं, और जो है बेसी है और काफ़ी सॉफ्ट साउंड कर रहा है। और मुझे ऐसा लगता नहीं है कि अगर आप सिटी में भी इसे राइड करेंगे तो ऐसा आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाली है। लुक्स में भी नो डाउट आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा क्लियर लग रही है इस बाइक पे। ये था कंप्लीट वीडियो R9 एग्जॉस्ट का NS 200 पे लगाने के बाद। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर एग्जॉस्ट से रिलेटेड आपको कोई भी क्वेरी है आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।